प्यारे बहनों और भाइयों नमस्कार। राहुल गांधी ने मोदी जी को पुनौती कहा और मैच के हारने का जिम्मेवार भी ठहराया। ऐसा है कि इस परिवार को अब भी ये गलतफहमी है कि ये पैदा ही हुकूमत करने के लिए हुए हैं, जैसे लिखवा कर लाए हों। तो लगभग 60 साल के करीब इन्होंने देश पर राज किया और अपनी मन मर्जी से कभी इन्होंने ये नहीं था सोचा कि हमें भी जनता के सामने जवाब देना पड़ेगा। पिछले 10 साल 2004 से 2014 तक जो इन्होंने अपनी मन मर्जी की, जो इन्होंने घोटाले किए और जो इन्होंने आतंक का साथ दिया, किसी के ऊपर कोई कार्रवाई नहीं की, उससे दुखी होकर जनता ने इनको साइड पे कर दिया और एनडीए की सरकार लाए। तो इन कुछ हालात से समझने के बजाय मनमोहन सरकार ने इनका आदत ऐसी खराब कर दी कि कुछ खुशामदी लोग इनको जो मशवरा देने वाले हैं, कुछ खुशामदी लोगों ने और कुछ मनमोहन जी की जी हुजूरी ने इनकी ऐसी आदत ख़राब कर दी कि अब जो कोई इनकी बात को टोकता है ये बखला जाते हैं और कुछ भी कहने लगते हैं। आगे आती थी हाले दिल पे हंसी, अब किसी बात पर नहीं आती। काबा किस मुंह से जाओगे गालिब, शर्म तुमको मगर नहीं आती। किसी प्रतिष्ठित आदमी जो उसने भारत को एक सबसे ऊंची स्थान पर लाकर खड़ा कर दिया, सम्मानजनक स्थान पर लाकर खड़ा कर दिया, एक विकास पुरुष जिसने चारों तरफ भारत की जय जयकार करवा दी, इनको वो पुनौती लगती है। इन्होंने हुकूमत को अपने बाप की बपौती समझ रखा था, इसीलिए अब इनके लिए कोई भी आदमी माने नहीं रखता। ये इन्होंने अपने आप को इतना महान समझ रखा है कि छोटा बनने के तैयार ही नहीं है। तो ऐसा है कि जब तक इनके हाथ में हुकूमत थी, इन्होंने पब्लिक के बारे में कभी नहीं सोचा। दो ही चीज़ें थी इनके, ऐशो इशरत, पैसा बनाना और वोटें बनाने। और वोटें बनाने के लिए किसी न किसी तरह इन्होंने जातिवाद का भी और वर्गों को बांटने का भी काम किया। अब हमेशा तो काठ की हांडी तो बार बार चढ़ती नहीं है, बहुत दिन चढ़ ली। अब पब्लिक बातें नहीं, पब्लिक रिजल्ट मांगती है और पब्लिक को रिजल्ट मिल रहा है, बिल्कुल दिख रहा है कि हाँ भाई देश में उन्नति हो रही है और देश में विकास हो रहा है और बाहर भी देश की इज्जत बढ़ रही है। तो इससे इनको बेचारे बहुत तकलीफ़ में हैं। इनकी तकलीफ़ को कैसे दूर कर सकता है? इतना ही बात है कि किसी न किसी तरह इनको बहुत बेचैन हैं और इनकी बेचैनी का हमारे पास किसी के पास भी कोई इलाज नहीं है। भगवान इनको सम्मति दे। जय हिंद।